मौसम विभाग की चेतावनी इस बार लगातार महाराष्ट्र के कई जिलों में की जा रही है। अब एक बार फिर से 6 जून तक के लिए येलो अलर्ट घोषित कर दिया गया है। बता दें कि पिछले गुरुवार के दिन हुई जोरदार मूसलाधार बरसात की वजह से कई इलाकों में महाराष्ट्र के पेड़ पौधे गिर गए, कई जगहों पे मकान ढह गए, कई जगहों पे लैंडस्लाइडिंग की खबरें भी निकल कर आ रही है। बता दें ये खबर है कोल्हापुर सिटी के लिए, जहां पर विटनेस है कि हैवी रेन की वजह से थर्सडे नाइट को जी हां जबरदस्त बरसात हुई और काफी ज्यादा नुकसान हो गया पर्यावरण को। 6 जून तक के लिए पूरी तरह से येलो अलर्ट घोषित किया गया है महाराष्ट्र के कोल्हापुर जिले में। और बता दें कि आसपास के इलाकों में भी हल्की बरसात होने की संभावना बताई जा रही है। इस साल कई सालों का रिकॉर्ड टूटने का अनुमान आईएमडी ने अपने पहले ही बता दिया है और मुंबई कर्ज को भी काफी ज्यादा सावधानी बरतने की सलाह बीएमसी की तरफ से भी दे दी गई है। बीएमसी ने तो इस साल कुछ नई चीजें करने की कोशिश की गई है कि 2 घंटे 3 घंटे पहले ही आपको अलर्ट घोषित कर दिया जाएगा अगर हैवी बरसात होने की संभावना है। तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी पहल सरकार की तरफ से की जा रही है कि मौसम से कैसे बचा जा सके और कैसे सावधानी बरती जा सके। कुदरत का कहर कुछ भी ढा सकता है, लेकिन हमारे पास जो है वो ये कि हम सावधानी बरत सके।